दोस्तों जैसा कि आप सभी जानते हैं Realme XT के बारे में तो आप सभी को जानकारी मिल ही गई होगी। जी हाँ दोस्तों, Realme XT जो अब फाइनली कंफर्म हो चुका है, साथ ही ये इंडिया के अंदर बहुत जल्दी आने वाला है क्योंकि जो इसके लॉन्च डेट है वो कंफर्म हो चुकी है। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ Realme XT के बारे में कि ये कब लॉन्च होगा, क्या स्पेक्स रहने वाली है, साथ ही क्या खास बात रहेगी और क्या प्राइस रहने वाला है। चलिए दोस्तों वीडियो शुरुआत करते हैं, लेकिन उससे पहले आपने इस वीडियो को लाइक और शेयर साथ ही चैनल को सब्सक्राइब कर देना है। अब दोस्तों बात करते हैं यहाँ पर Realme XT के बारे में। अगर बात की जाए सबसे पहले यहाँ पर डिस्प्ले की, तो डिस्प्ले मिलती है आपको 6.4 इंच की, जो एक एमोलेड डिस्प्ले है जो आती है इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर और साथ ही आपको वाटर ड्रॉप नॉच देखने को मिल जाती है। अगर बात की जाए इसके बैक पैनल की, तो बैक साइड में भी आपको देखने को मिलता है यहाँ पर ग्लास बैक, साथ ही यहाँ पर आपको बैक में देखने को मिलता है क्वाड कैमरे का सेटअप। साथ ही दोस्तों ये इंडिया के अंदर लॉन्च होने वाला 64 MP का पहला डिवाइस रहने वाला है जो सबसे पहले इंडिया में आने वाला है। अब दोस्तों हम बातें कर रहे हैं यहाँ पर कैमरा सेटअप के बारे में। दोस्तों बता दूं यहाँ पर आपको मिलेगा क्वाड कैमरे का सेटअप, जिसका जो प्राइमरी सेंसर होगा वो मिलेगा आपको 64 MP का, और दोस्तों सेकेंडरी सेंसर आपको मिलेगा यहाँ पर 8 मेगापिक्सल का जो एक अल्ट्रा वाइड सेंसर होगा। साथ ही आपको 2 मेगापिक्सल का मैक्रो सेंसर और 2 मेगापिक्सल का डेप्थ सेंसर देखने को मिलने वाला है। और अगर बात की जाए सेल्फी कैमरा की, तो यहाँ पर आपको 16 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा देखने को मिलेगा Realme XT में। साथ ही दोस्तों आपको बैक साइड में ही LED फ्लैश मिल जाएगी, लेकिन जो फ्रंट में है वहां पर आपको स्क्रीन फ्लैश का सपोर्ट देखने को मिलने वाला है। अब बात करते हैं इसके प्रोसेसर के बारे में। दोस्तों यहां पर आपको देखने को मिलेगा Qualcomm Snapdragon 712 जो आता है Adreno 616 GPU के साथ ही ये 10 nm की टेक्नोलॉजी पर बेस्ड है। अगर बात की जाए ऑपरेटिंग सिस्टम की, तो आपको मिलेगा यहाँ पर कलर OS 6.0 जो बेस्ड रहने वाला है Android Pie 9.0 पर। अगर इसके बाद में दोस्तों बात की जाए इसके बैटरी की, तो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगी 4000 mAh की बैटरी जो आती है वूक फ्लैश चार्ज 3.0 के साथ में, जाने की दोस्तों यहाँ पर आपको 20 वाट की फास्ट चार्जिंग देखने को मिल जाती है जो आपकी डिवाइस को बहुत ही जल्दी चार्ज कर देती है। साथ ही यहाँ पर आपको मिलेगा USB Type-C 3.5 mm ऑडियो जैक और Bluetooth 5.0, और साथ ही जो अन्य सेंसर्स हैं वो तो आपको जो मेन देखने को मिलने ही वाले हैं। अब दोस्तों फाइनली बात करते हैं इसके लॉन्च डेट के बारे में और प्राइस के बारे में। अब दोस्तों मैं बता दूं आपको इसकी जो लॉन्च डेट है वो कंफर्म हो चुकी है। दोस्तों जो Realme XT है ये इंडिया के अंदर लॉन्च होने वाला है 13 सितंबर को। और दोस्तों अगर बात की जाए इसके प्राइस के बारे में, दोस्तों फिलहाल जो रूमर्स आए हैं उसके अकॉर्डिंग इसका जो प्राइस होगा वो 15 या फिर 16 हज़ार के अराउंड ही रहने वाला है।